Good morning, all of you. Welcome to our live program of CIT NCRT. I am Sabila Rashid, and today we are going to talk about status and role in sociology. We have Professor Manju Bhatt with us, who is Professor of Sociology and Head of a Department of Education in Social Sciences, NCERT. Ma'am, bahut bahut swagat hai aapka hamare is karyakram mein. Ma'am, kya aap hamare darshakon ko batayenge ki what is sociology before we talk about what is a status? Sabila, जैसे बहुत सारे सोशल साइंसेज के बारे में हम बात करते हैं, देयर आर सो मेनी सोशल साइंसेज वी हैव स्टडी इन अवर स्कूल्स एंड अवर कॉलेजेस, सेम सोशियोलॉजी इज आल्सो अ साइंस. सोशियोलॉजी इज अ साइंस बिकॉज सोशियोलॉजी इज हैविंग कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप. सोशियोलॉजी इज हैविंग लैब. सोशियोलॉजी कैन गिव डेफिनेट स्टडीज एंड गिव द आंसर. दोज आर समहाउ 99% we can give the predictions, those are right. That is the very big, I mean, importance of science, that he can predictions. So we can also give the predictions, like we can say that if system is like this, then effect will be like, cause and effect will be like this. So hum keh sakte hain. So that's why sociology, as in program we have talked about the books of sociology, textbooks, those are for class 11th and for class 12th. So class 11th first book is Introducing Sociology, and second book is that is Samaj Shastra Parichay. Second is Understanding Society, means Samaj ka Bodh, and third book is Indian Society Samaj, भारतीय समाज में हमारे समाज में जितनी संस्थाएं हैं उनके बारे में हम बात करते हैं. और फोर्थ बुक है सोशल चेंज एंड डेवलपमेंट इन इंडियन सोसाइटी, यानी कि भारतीय समाज में होने वाले परिवर्तन और विकास, इनके बारे में हम बात करते हैं. तो ये जो चारों बुक हैं, इनके बीच में आपस में एक रिलेशनशिप है, इनके बीच में एक कॉन्टैक्ट जब देखें तो ये आपस में जुड़ी हुई है. ये नहीं कि एक के बाद दूसरी बुक एब्रप्टली शुरू हो गई है. शुरू में हम जब देखते हैं हमारी फर्स्ट बुक समाजशास्त्र परिचय, उस पुस्तक में हमने बताया है पहले कि समाज क्या है, समाज का समाजशास्त्र के साथ क्या रिलेशनशिप है, क्योंकि एज यू नो सोशियोलॉजी इज स्टडी ऑफ सोसाइटी, सोशियोलॉजी इज स्टडी ऑफ सोशल रिलेशंस. सो दो बोथ थिंग्स आर डीपली रिलेटेड विद द सोसाइटी, लाइक सोसाइटी एंड रिलेशनशिप एंड person. A person is having so many, needs. To fulfill these needs, he is having the relations in the society. So, in this book, we are having then emergence of sociology. Sociology kaise uday hua? Then there are some related concept and plus some concept. Those are very very important for sociology. Like today we are talking about status and role. Same culture is also a important concept of sociology. Then socialization, then we studied about social groups. These are the some important concepts. We are talking these concepts. And our second book, because we are having in society and society is a structure. So in our second book, first of all we have to tell about the structure and function. Jaise hi संरचना होती है उसी के अकॉर्डिंग प्रकार्य होते हैं. तो हम बात करते हैं संरचना और प्रकार्य की. सेकेंडली एंड देन वी हैव टू टेल अबाउट सम कंटिन्यूम एंड चेंजेस. सोसाइटी जहाँ चेंजेस होते रहते हैं वहाँ कुछ चीजें जो स्थिर रहती हैं. स्थिर मींस वो कॉन्सेप्ट अपने आप में स्थिर. अगर हम बात करें परिवार की और समाज की, तो समाज और परिवार अपने आप में स्थिर प्रक्रिया है. हालांकि समाज में और परिवार में परिवर्तन होते रहते हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं तो ये एक स्टैटिक कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जो कि हमेशा रहेगा. हम कह सकते हैं सोशियोलॉजी फैमिली इज ए यूनिवर्सल फेनोमिना, एक ऐसी सॉरी इंस्टीट्यूशन, इज अ यूनिवर्सल इंस्टीट्यूशन. सो लाइक दिस. तो ये सब जब बता देते हैं हम सेकंड बुक में, फिर हम क्योंकि बच्चा आगे जाके उसको समाजशास्त्र पढ़ना है तो ही हैज टू स्टडी अबाउट डिफरेंट सोशियोलॉजिस्ट. Those are Indian plus Western also. So we have give brief introduction about the Indian sociologist and those who are Western sociologist. Those sociologists are very very important, like G.S. Ghurye,
and M.N. Srinivas, R.K. Mukherjee, ये ऐसे समाजशास्त्री हैं जिनकी वजह से समाजशास्त्र का पढ़ाई जो है वो समाज इन भारत में आया. भारत में हम समाजशास्त्र को अगर पढ़ाने के लिए बात किसी की करते हैं तो वो इन समाजशास्त्रियों की वजह से ही हमें मिला कि भारत में हमने समाजशास्त्र को एक विषय के रूप में पढ़ा. हालांकि आपको बता दूं कि शुरू में फर्स्ट ऑफ ऑल व्हेन वी वाज इंट्रोड्यूस सोशियोलॉजी नॉट एज ए सब्जेक्ट ऑफ सोशियोलॉजी इट वॉज स्टडीड विद द पॉलिटिकल साइंस और स्टडीड विद द अदर आई मीन पॉलिटिकल साइंस और एंथ्रोपोलॉजी और अदर सोशल साइंसेज एंड आफ्टर दैट सम टाइम इन लखनऊ यूनिवर्सिटी दे हैव स्टार्टेड सोशियोलॉजी एज ए डिफरेंट सब्जेक्ट बट फर्स्ट ऑफ ऑल इट वॉज इंट्रोड्यूस इन द बॉम्बे यूनिवर्सिटी. सो दीज आर अवर सेकेंड बुक एंड नाउ थर्ड बुक इज इंडियन सोसाइटी. इन दिस बुक वी आर हैविंग डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस दोज आर in our society like we are studied the economic institutions, educational institutions, then our market, how we are having the market, then we are having our continuum. So these all things, those are in caste, then class in society, tribal societies, SC and ST societies, rural urban societies, these are all the part of Indian society. So we have studied these in our third book. And our fourth book that is tells about the changes and development in Indian society. अब जैसे मैंने शुरू में कहा कि समाज में परिवर्तन होते रहते हैं तो हमें ये भी समाजशास्त्र अध्ययन करता है कि बदलते समय के साथ में समाज में क्या परिवर्तन हो रहा है और क्यों हो रहा है उसके लिए भी वो विभिन्न अध्ययन करता है स्टडीज करता है और हम बताते हैं कि सपोज हम कहते हैं कि there is a fast changes in our social values. हमारे सामाजिक मूल्यों में बहुत तेजी से परिवर्तन आ रहा है तो we can study that the changes in social values in India and for that study we can go to the schools, we can go to the colleges, we can ask the question to the school children, college students, even higher education, even teachers, parents, families, wherever. And we can find those answer according to that we can say that why our social values is changing. So this is the our four books. Now today we are talking about our topic status and role. As I told you Sabina, status is a very important concept. Status is related to a person. एक व्यक्ति एक ही समय में समाज में एक ही परिस्थिति नहीं रखता है बहुत सी परिस्थितियां रखता है. तो इन परिस्थितियों का क्या जरूरी है क्या आवश्यकता है इनकी उसके लिए मैं बता दूं आपको कि समाज में जब कोई व्यक्ति किसी के साथ में रिलेशनशिप रखता है संबंध रखता है तो वो जाके उनसे बात करता है उनके साथ में उनका व्यवहार कैसा होता है तो योर बिहेवियर विल बी ऑलवेज अकॉर्डिंग टू द स्टेटस ऑफ दैट पर्टिकुलर पर्सन. अब जब आप बाजार में जाते हैं एक दुकानदार से आपका वो संबंध नहीं होगा जो कि आप हॉस्पिटल में जाके डॉक्टर के साथ रखेंगे. सो बिकॉज दैट इज अ शॉपकीपर एंड दैट इज अ डॉक्टर एंड योर रिलेशनशिप विद द डॉक्टर एंड शॉपकीपर इज डिफरेंट. वाई बिकॉज बोथ आर हैविंग डिफरेंट स्टेटस. सो शॉपकीपर इज अ स्टेटस एंड डॉक्टर इज अनदर स्टेटस. सेम टाइम व्हेन द स्टूडेंट्स गोइंग इन द कॉलेज हिज प्रोफेसर्स आर देयर सो हिज रिलेशनशिप विल बी डिफरेंट विद हिज प्रोफेसर हिज और हर प्रोफेसर हर मदर फादर पेयर ग्रुप फ्रेंड्स he is having other that these friends is also a status. So that type of status we are having. So this is the status. We are saying status is important because it is give us a direction that how to establish the relationship with a with different type of person and according to that we can have our relations. Now status ke jab hum baat karte hain there are so many other concept सम वोक्यूबुलरीज लाइक दिस जिसको कि हम कहते हैं कि जब हम स्टेटस एंड रोल की स्टडी करते हैं व्हेन वी आर स्टडी स्टेटस वी आर हैविंग सम इम्पॉर्टेंट वोक्यूबुलरी टर्मिनोलॉजी दैट इज फॉर एग्जाम्पल आई कैन से दैट देर इज अ प्रेस्टीज एंड एस्टीम दैट इज रिलेटेड विद द स्टेटस. नाउ प्रेस्टीज प्रतिष्ठा एस्टीम सम्मान. तो प्रतिष्ठा और सम्मान ये दो वर्ड हैं दोनों के बीच में बहुत थोड़ा सा डिफरेंस है लेकिन एज अ स्टूडेंट ऑफ सोशियोलॉजी व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट
prestige of a person and esteem of a person. That is different. Because in a college, in a school, there are some teachers are there. So, different all teachers are having similar esteem. Unka sabka samman barabar hota hai. But they are having different type of prestige. Unki pratishtha jo hoti hai, wo alag hoti hai. Because prestige is always related to that how you performance your work. That is your, according to, that is linked to your performance. Aapki pratishtha, aapke, kis tarah se aap apne karya ko karte hain, usse judi. Aapne suna hoga, log kehte hain, hamare falan teacher bahut acche hain. फला टीचर है वो तो नहीं अच्छा पढ़ाते हैं उनका बहुत अच्छा समझ में आता है उनका नहीं आता है तो ये सब बिकॉज हाउ आई एम डूइंग माय वर्क और ए बी सी डी इज डूइंग हिज और हर वर्क दैट इज अकॉर्डिंग टू प्रेस्टीज एंड एस्टीम देन वी कैन से स्टेटस सेट इज अ पर्सन इज हैविंग डिफरेंट स्टेटस सेट फॉर एग्जाम्पल मैं अपना खुद का उदाहरण लूँ अगर मैं एनसीईआरटी में होती हूँ तो मैं एक प्रोफेसर हूँ मैं घर में जाती हूँ मैं एक पत्नी हूँ मैं एक माँ हूँ मैं एक सास हूँ दादी हूँ बहन हूँ तो ये सारे मेरे स्टेटस हैं उसके अलावा हो सकता है कि मैं किसी इंस्टीट्यूशन से जुड़ी हुई हूँ फॉर एग्जांपल किसी क्लब से जुड़ी हुई हूँ वहाँ मैं उसकी मेंबर हूँ उसके अलावा मैं अपने उसमें सोसाइटी में जाती हूँ तो वहाँ पर हो सकता है कि मैं उसका कोई मैंने पद लिया हुआ वो भी मेरा पद है कि मैं वहाँ की अध्यक्ष हूँ किसी रोटरी क्लब की या मैं किसी की कहीं सेक्रेटरी हूँ या मैं अपना जो हमारा यहाँ पे एनसीईआरटी का कुछ एसोसिएशन है ना उसमें मेरे पास कोई पद है तो दीज ऑल दोज डिफरेंट स्टेटस दीज आर ऑल माय स्टेटस सेट तो एक व्यक्ति का स्टेटस सेट होता है उसमें वो परिस्थितियाँ रखता है जो कि उसको एक टाइम में समाज में मिली हुई हैं और डिफरेंट टाइप में एवरी पर्सन इज ऑल्सो वर्क अकॉर्डिंग टू हिज स्टेटस तो डिफरेंट टाइप में वो अपने परिस्थिति के अकॉर्डिंग अपना कार्य का निष्पादन करता है उसके बाद में फिर हम बात करते हैं स्टेटस की स्टेटस यानी कि मुख्य भूमिका मुख्य परिस्थिति जो होती है वो होती है जैसे कि मैं बहुत सारे मेरे पास पद हैं लेकिन मेरे पास इस वक्त जो मैंने रखा हुआ है वो पद क्या है मेरा प्रोफेसर और इसमें भी डिफरेंस है हम कहेंगे स्टेटस एंड ऑफिस पद और ऑफिस मेरा क्या है पद मेरा क्या है और परिस्थिति मेरी क्या है उसको हम सरल शब्दों में कहेंगे पद तो वो सब हैं जो मैंने परिवार में लिए हुए हैं पत्नी हूँ माता हूँ बहन हूँ मैं या दादी हूँ ये सब मेरे पद हैं लेकिन मेरे ऑफिस क्या है मेरा ऑफिस वो है जो कि मैं यहाँ पे आके एज ए प्रोफेसर कार्य करती हूँ तो ये हमारा स्टेटस हो गया आपको लगता है समझ में आया होगा जी बिल्कुल मैम जैसे आपने बताया सबसे पहले जो हमने शुरुआत की है वो सोशियोलॉजी जितने भी किताबें हैं एनसीईआरटी में 11th और 12th उसके बारे में भी आपने बताया और साथ ही आपने जितने सोसाइटी हैं किस तरह रूरल अर्बन इनके बारे में भी थोड़ा हमारे दर्शकों को बेसिक आपने जानकारी दी लेकिन अगर स्टेटस की बात हमने जहाँ की है कि किस तरह से प्रेस्टीज और एस्टीम में फर्क है यानी प्रतिष्ठा और सम्मान में जो फर्क है उसके बारे में भी बताया जब आप स्टेटस सेट की बात करते हैं कि बहुत सारे स्टेटस को मिला के एक इंसान में हो सकता है और की स्टेटस की आपने बात की यहाँ पे बस एक प्रश्न ये उठता है कि अगर की स्टेटस जैसे आपने बताया कि आप प्रोफेसर हैं यहाँ तो वो आपका की स्टेटस हो गया तो क्या सिर्फ प्रोफेशनल वैल्यू को ही हम की स्टेटस मान सकते हैं अगर कोई महिला है वो घर पे बैठ के काम कर रही है तो उसका क्या की स्टेटस होगा बहुत अच्छा प्रश्न आपने सबीला किया है मैं आपको बता दूं कि जरूरी नहीं है कि आप ऑफिस में आ रहे हैं तो वो ही आपका की स्टेटस है जैसे कि हम कहते हैं कई बार लोग कहते हैं वो हाउस मेकर एक वाइफ है उसका की स्टेटस है हाउस मेकर वो पूरे घर को रखती है और उसका कार्य मुझे लगता है कहीं अधिक महत्वपूर्ण है इससे पहले मैं और उसी तरह से अगर कोई व्यक्ति अपना बिजनेस करता है अपने बिजनेस में वो प्रेसिडेंट है या अपने बिजनेस में वो जो भी कार्य छोटा है दुकानदार है तो वो उसका की स्टेटस होता है वो इस तरह से हम कह सकते हैं कि की स्टेटस जरूरी नहीं है कि किसी जो कार्य हम ऑफिस में करें उसी से जुड़ा है एक मैं बात बताऊंगा आपको परिस्थिति जो होती है दो प्रकार की होती है यहाँ से हमें थोड़ा और समझ हो जाएगा परिस्थिति एक होती है अर्जित परिस्थिति दूसरी होती है प्रदत्त परिस्थिति ascribed status and achieved status प्रदत्त परिस्थिति जो होती है वो हम अपने परिवार में रखते हैं जैसे कि प्रदत्त परिस्थिति वो होती है जो कि व्यक्ति को जन्म के साथ मिल जाती है जन्म होते ही व्यक्ति को एक परिस्थिति मिलती है कि वो किसी का बेटा या बेटी है
तो उसकी परिस्थिति शुरू हो जाती है वहीं से। तो जन्म से प्राप्त होती है, लेकिन कुछ आधार होते हैं जिन आधारों पर व्यक्ति को प्रदत्त परिस्थिति मिलती है। जैसे कि जन्म से वो बच्चा जो है वो लड़का है या लड़की है, उसके अकॉर्डिंग उसको लड़का या लड़के की परिस्थिति मिलती है। तो सेक्स इज द वन इम्पॉर्टेंट इशू दैट इज आई मीन अ बेसिस ऑफ गेट द एस्क्राइब्ड स्टेटस। देन सेकेंडली इज सेक्स इज नंबर वन। देन एज, अकॉर्डिंग टू एज पर्सन इज डिफरेंट हिज स्टेटस। पहले आप छोटे बच्चे हैं, फिर बड़े होते हैं, स्कूल में जाते हैं, आपको एक सबसे पहले आप घर से बाहर निकलते हैं, आपको एक स्टेटस मिलता है दोस्त का, पीयर ग्रुप में आप जाते हैं। स्कूल में आप जाते हैं, आप स्कूल में विद्यार्थी हैं, स्टूडेंट हैं, तो आपको स्टूडेंट का परिस्थिति मिलती है। उसके तरह से आप बड़े होते हैं, समाज में आगे बढ़ते जाते हैं, कॉलेज में जाते हैं, तो वहाँ का स्टेटस मिलता है। फिर आप कहीं कार्य करते हैं या आप अपना खुद का कार्य करते हैं, तो इसके तरह से परिस्थिति जो है वो परिवर्तित होती रहती है, लेकिन वो एज के अकॉर्डिंग आपको अलग अलग परिस्थिति मिलती है। जब आप बहुत एल्डरली हो जाते हैं तो भी आप ये नहीं कह सकते आपको एक दादा बनते हैं, आप दादी बनते हैं, नई परिस्थिति मिलती है, तो उसके अकॉर्डिंग भी आपको परिस्थितियाँ समाज में मिलती रहती हैं। तो इसके बाद में हम देखते हैं कि परिस्थिति जो होती है, एक तो ये तो अचीव्ड है, जो कि अचीव्ड सॉरी एस्क्राइब्ड है। एस्क्राइब्ड यानी प्रदत्त पद के लिए आपको कोई मेहनत नहीं करना पड़ता, वो ऑटोमेटिक आपको सोसाइटी में मिलती जाती है। लेकिन दूसरी स्टेटस है अचीव्ड स्टेटस, जिसको हम कहते हैं अर्जित है, उसके लिए आपको दैट इज टोटली बेस्ड ऑन योर वर्क। हाउ डू यू वर्क, हाउ यू परफॉर्म योर वर्क अकॉर्डिंग टू दैट। अब क्लास में सभी बच्चे पढ़ते हैं, लेकिन सबका फर्स्ट क्लास नहीं आता है। उसके बाद पढ़ के बच्चे सब निकलते हैं, सारे बच्चे एक ऑफिसर नहीं बनते। हर एक व्यक्ति अपनी अपनी योग्यता के अनुसार अलग अलग कार्य करता है, कोई बिजनेस करता है, तो उसी के अकॉर्डिंग उसको उससे रिलेटेड जो परिस्थिति है, पद है, वो व्यक्ति को मिलते जाते हैं। तो इस तरह से अलग अलग तरह के पद व्यक्ति लेता रहता है। यानी कि एक होता है अचीव्ड स्टेटस और एक होता है स्क्राइब्ड स्टेटस। अचीव्ड यानी कि जो आपको जन्म के साथ ही और धीरे धीरे समय के साथ ही आपको मिलता है। स्क्राइब्ड जन्म के साथ मिलता है, अचीव्ड कार्य के साथ मिलता है। ओके, अचीव्ड जो है वो उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है। जितनी आप मेहनत करेंगे उसी के अकॉर्डिंग आपको अपना स्टेटस मिलता है। जी, तो ये स्टेटस के बारे में तो हमने मैम बात कर ली, लेकिन अगर रोल की बात करें तो रोल, अगर सोशियोलॉजी के टर्म में रोल की बात करें तो वो क्या है? रोल के बारे में मैं आपको बताना पड़ूंगा चाहूंगी दैट रोल इज द डायनामिक पार्ट ऑफ स्टेटस। स्टेटस एक है, वो अपनी जगह रखी हुई चीज है, लेकिन जब उसमें गत्यात्मकता आती है, गति आती है, उसके अनुसार जो व्यक्ति कार्य करता है, सो योर वर्किंग कंडीशन इज ऑलवेज सेट योर वर्क योर रोल। हम जिसको सामान्य भाषा में कार्य कहते हैं, हम उसे समाजशास्त्र में रोल कहते हैं। कि रोल है, उसके अकॉर्डिंग आपने अपना रोल किया। जैसे आप देखते हैं रोल वर्ड हम बहुत जगह यूज करते हैं। हम जब किसी प्ले में कहते हैं कि भाई फलां कलाकार ने अपना रोल बहुत अच्छी तरह से निभाया, ये या उस फिल्म में इसका ये रोल था, उसने ये रोल किया, तो वो रोल है, हम जनरल यूज करते हैं। लेकिन व्हेन वी आर टेलिंग स्टेटस एंड रोल, यहाँ हमारा स्पेसिफिक मीनिंग होता है कि हमें जो परिस्थिति स्टेटस मिला हुआ है उसके अकॉर्डिंग हम अपने कार्य को किस तरह से करेंगे। अब प्रेस्टीज और एस्टीम इज डिफरेंट, लेकिन कार्य तो करना है ना। अगर मान लीजिए मैं प्रोफेसर हूं तो मुझे यहाँ पे जो कार्य मिला हुआ एनसीईआरटी में वो तो मुझे करना ही है ना। उसके बाद में फिर अगर मान लीजिए मेरा बिजनेस है तो मुझे अपने बिजनेस के लिए तो कार्य करना ही है ना। तो इस तरह से जब हमारी परिस्थिति को गत्यात्मक रूप मिलता है, कार्य रूप मिलता है, तो हम कहते हैं कि ये हमारी भूमिका है। जैसे कि एक ऑफिस में आप जाइए तो वहां पे एक आईएएस ऑफिसर होगा, उसका रोल अलग होगा। फिर उसके नीचे जो जैसे जैसे उनका प्रोटोकॉल नीचे होता जाएगा, जैसे जैसे पद नीचे होंगे, उसी के अकॉर्डिंग उन लोगों के सबके कार्य होते हैं। तो हर एक व्यक्ति को अपने पद से मिले हुए कार्य को करना आवश्यक होता है। एक दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि स्टेटस और रोल में, यानी कि परिस्थिति और भूमिका में चोली दामन का साथ है। बिना रोल के स्टेटस इज नॉट इम्पॉर्टेंट। अगर हम केवल स्टेटस की बात करें, दैट इज नॉट एट ऑल पॉसिबल इन द सोसाइटी, बिकॉज व्हेन वी आर स्टार्टिंग वर्किंग देन ओनली अवर स्टेटस इज यूजफुल, अवर स्टेटस इज ओके, अदरवाइज स्टेटस का कोई मतलब नहीं है। अब जब हम विभिन्न रोल करते हैं समाज में, तो हमारे साथ में सेम स्टेटस है, हमारे साथ रोल सेट भी है, हमारे साथ की रोल भी है। आप समझ गए की रोल कौन सा है? दैट इज अ हाउसवाइफ्स की रोल इज
to make home. Make home. Hmm. A businessman's key role is how to develop his business. Right. And dukandar ka apni dukan theek karna. Isi tarah sab ek professor hai, wo kis tarah se padhata hai, ya usko aur kisi tarah ke karya milte hain, unko wo kis tarah se sampann karta hai. Ye ek professor ka key role hai. To ye is key role ke mujhe lag raha hai ki हमें बताने की जरूरत नहीं कि जितने जितने भूमिकाएं व्यक्ति समाज में करता है वो डिफरेंट डिफरेंट जो भूमिकाएं होती हैं वो उसका की रोल या उसका रोल सेट होती हैं. अब इस रोल सेट के साथ में जब व्यक्ति अपनी भूमिकाएं करता है तो कभी कभी एक कॉन्सेप्ट जो पैदा होता है वो होता है रोल कॉन्फ्लिक्ट. आपने बहुत सुना होगा भूमिका संघर्ष या रोल कॉन्फ्लिक्ट. जब हम अलग अलग तरह के कार्यों को निष्पादित करते हैं, when we are doing different different type of role, so sometime it happen in the society when our one role is clash our another role, so that is our role conflict. बहुत छोटे शब्दों में परिवार में भी मैं आपको बता सकती हूँ कि कभी कभी role conflict हो जाता है. Suppose आप mother हैं और आपका बेटा है, बेटे की शादी के बाद उसकी शादी होती है और उसकी पत्नी आती है आपके घर में, ठीक है. अब पति पत्नी वो रह रहे हैं लेकिन कभी कभी क्या होता है कि उनके बीच में किसी बात पे अगर अनबन होती है तो उसमें जो माँ का रोल है मदर्स रोल बिकम उसका संघर्ष होता है, उसका अपनी भूमिकाओं के साथ संघर्ष होता है कि वो अपने पति की बच्चे के लिए बोलेगी या अपनी बहू के लिए बोलेगी. जनरली लोग ऐसा मानते हैं समाज में कि माँ जो होती है वो तो बेटे के लिए बोलेगी, लेकिन ये हमेशा सही नहीं होता है. कई बार अगर लगता है आपको कि नहीं आपके बेटे की गलती है तो बहू की तरफ से भी बोलते हैं. अब उसमें जिसकी तरफ से आप बोलेंगे जो दूसरा पक्ष है वो आपसे नाराज हो जाएगा. तो इस तरह से आपके साथ जो आपका रोल है वो कॉन्फ्लिक्ट रोल कॉन्फ्लिक्ट हो गया. सेमली इन द ऑफिस ऑल्सो वी कैन से दैट अ पर्सन इज वर्किंग इन ऑफिस एंड वेरी क्लोज फ्रेंड और सम वेरी वेरी नियर रिलेटिव ही और शी कैन कम एंड से दैट डू दिस वर्क बट अकॉर्डिंग टू हिज ऑफिस रूल्स दैट वर्क इज रॉन्ग. He or she will not be able to do that work according to that particular person wants to do it. In that time, that fellow is having a, उसके मन में एक संघर्ष शुरू होता है, उसके मन में एक दुविधा शुरू होती है कि मैं अपना रोल जो है according to officer, I can't do this work. But because he is my relative, because he is my friend, so I have to do that role. So that is very different situation तब हो जाती है.